बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त सा कावा जो बनेगा नज़ला, ज़ुकाम, गले में हो खराश या खांसी, उन सब का होगा फ़ौरी इलाज। तो जल्दी से बनाइए कावा और ठीक हो जाइए। तो कावा बनाने के लिए मुझे चाहिए मुलट्ठी की। मैंने यहाँ पे 2 स्टिक्स ली हैं, अदरक के 2 टुकड़े लिए हैं, एक छोटी इलायची ली है, लौंग के 3-4 दाने और हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है दालचीनी का पाउडर और हनी लिया है मैंने। तो आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पॉट में मैं डाल रही हूँ 3 कप पानी जो सूख के 2 कप रह जाएगा। हमें इतना पकाना है इसे। मैंने इसको कम से कम 20 से 25 मिनट पकाया, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे। गले में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो उसको मुलट्ठी ठीक करती है। खांसी के लिए बहुत मुफीद है, ड्राई कफ के लिए मुफीद है और सूदिंग इफेक्ट देती है। इसी तरह सिनेमम भी काफ़ी बेनिफिट्स हैं इसके। एंटी फंगल है, एंटी वायरल है, एंटी बैक्टीरियल है और गले और खांसी के लिए बेस्ट है। लौंग भी कफ दूर करती है, अस्थमा के लिए भी बहुत अच्छी है। छोटी इलायची भी गले के लिए बहुत अच्छी है और अदरक तो आप जानते ही हैं, कोल्ड और फ्लू के लिए बहुत ही बेस्ट है। और इन सब को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे मैं इसे आने दूंगी एक बॉईल। बहुत ही ज़बरदस्त कावा है, आपको किसी दवा की ज़रूरत नहीं। आप ये कावा बना के रख लें, दिन में 2 बार आप ले सकते हैं इसे। मॉर्निंग में लें और नाइट में सोने से पहले लीजिए आप। बहुत ही असर करता है, बहुत ही मुफीद है, बहुत ही फ़ायदेमंद है। ख़ुद भी पीजिए, बच्चों को भी पिलाइए, आप इसका रिज़ल्ट खुद देखेंगे। और जैसे ही इसमें बॉयल आ जाएगा मैं इसकी फ्लेम स्लो कर दूंगी और इसे पकने दूंगी। चलें मिलते हैं अब हम 20 to 25 मिनट्स के बाद। यहाँ आप देख रहे हैं 3 कप से 2 कप रह गया है कावा और अब मैं इसे छान लूँगी। माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सा कावा हमारा रेडी है। बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है और अब मैं इसे छान लूँगी। और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त सा कावा हमारा रेडी है। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ हनी 1 टीस्पून। इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही प्यारा कलर, बहुत ही प्यारा टेस्ट और बहुत ही प्यारा जायका। कावा हमारा रेडी है, बच्चे भी शौक से पियेंगे। तो बनाइए, खुद भी पीजिए और बच्चों को भी पिलाइए और रहिए हेल्दी। और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाल्लाह फिर मिलूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।